two stories which has a pandemic? Definitely, that was one reason. And other criteria to choose story was that I personally feel after hosting more than 1600 episodes now that ghoom phir ke there are like five emotions, you know, where people cross the line. You know, it's like anger, frustration, jealousy, greed, lust. So we have crime of passion, we have anger that उसके पास है तो मेरे पास क्यों नहीं. We have crime of passion के वो मेरी girlfriend जो है वो मुझे छोड़ गई उसके पास चली गई, I'll kill him, I'll get the girl back. और maybe greed के चार भाइयों में से दो भाइयों को ज़मीन ज़्यादा मिल गई और तो ठीक है मैं उन दो को मार देता हूँ. So our criteria was there also that to choose that emotion. And we, these stories are not about people who are hardcore criminals. These stories are about people who are like us in a day-to-day life. Only thing is that people, we all have kind of control over that emotion and we didn't cross that line. And people who committed these crimes, they just, maybe nobody was there to guide them, or maybe they just lost the focus and they have crossed that line and they committed a crime. So I think for us to, very important to send this message across that हम सबकी जिंदगी में प्रॉब्लम्स हैं. वी ऑल हैव द सेम इमोशन, वी ऑल गेट एंग्री, वी ऑल गेट, वी ऑल फील जेलस आल्सो. वी कांट डिनाई द फैक्ट डेफिनेटली दैट एज एन एक्टर आई वुड लाइक दैट यू नो ओ माय गॉड आई कैन आल्सो डू दैट वर्क, यू नो दैट एक्टर इज डूइंग बेटर देन मी. सो वी ऑल हैव दैट इमोशन, बट समवेयर डाउन द लाइन वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट दीज आर कॉमन इमोशंस. वी कांट कमिट अ क्राइम एंड गेट द सॉल्यूशन. क्राइम हमारी जिंदगी में कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर सकता, हमारी प्रॉब्लम बढ़ा सकता है. सो आई थिंक we have choose variety of stories where one story is about people still believe in superstitions and how believing in superstition they commit a crime. We have a story which there was a article in yesterday's Times of India main newspaper. There is this girl who's a double MA in geography and English, and she killed her whole family because she fell in love with a guy who was a 10th fail, who was a welder, and the parents objected to that love story. And they tried to put some sense in the girl's mind that you will not, you know, eventually you will break up with this guy. You might be in love with this guy today, but eventually when you will get married. But she couldn't understand that, and she killed the whole family. So yesterday was an article that that girl's name was Shabnam, and yesterday there was an article that in that whole village, since she's been arrested and the case has been like solved, nobody has kept their daughter's name Shabnam. So there were a lot of stories like that. I think Oswald can also highlight on that. Actually, what I would like to highlight in this book, we have shown how crimes are solved, and a very important role is played by the police. Generally, we think that the police is no good and the police is just you know, for taking money. But in this book, we read how the police actually goes into the details of a crime. They solve crimes without even knowing the motive of the crime, without even knowing what the criminal is up to, and without any proof, without any leads, the crimes are solved. That's a very important point in this book. So I think the message is that we are not here to eulogize crime. We are here to salute the police force, salute all those victims who may have gone through a gamut of emotions. Some of them are not here, their families are there, who are still dealing with it. But ultimately, like the show says and the book says, particularly Oswald was very particular. He said, let's not make crime the hero. Look for signs around you and see that we lessen crime as far as possible. And now, ladies and gentlemen, for the formal unveiling of Crime Patrol, the most thrilling stories, I will request John, Oswald and Anup to please stand up for a photo op. And Ranji, why don't you also come? Upar. Upar. Upar, upar. Are upar. स्टेज पे ऊपर ऊपर सर स्टेज पे अनुज सर ऊपर स्टेज पे मोबाइल नीचे कर ए किशन मोबाइल लेटा जाफर जाफर थोड़ा बैठ जाना भाई बैठता यार जाफर बात हो जाए रुक दो मिनट
जाफर बात से कोई भी नहीं छोड़ रहा यार। चल भाई मोबाइल आ रही है। चल भाई सेंटर प्लीज। सर ये भाई थोड़ा बच्चों आएंगे। ये पार्टी है, पार्टी है, पार्टी है, पार्टी है, सुनील का पार्टी था। अरे पूरा हिल रहा है, पूरा हिल रहा है। झूमी है भाई, झूम खराब है भाई। जॉन भाई, जॉन थोड़ा आ गया। अरे दया दया भाई, पीछे पीछे और पीछे जो पीछे आएगा ही नहीं। अभी का पीछे सर, ये दया दया ये बढ़िया हुआ। असली फोटो सर, इस तरफ जाओ सर। सैयद आवाज दे दो सर। सैयद इस साइड। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। राजा अरविंद, अरविंद जी। मैं पहले तो ये कहना चाहता हूँ कि मैं अनुप का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ और काफ़ी शोज़ मैंने देखे, तो व्हेन ही इनवाइटेड मी फॉर दिस लॉन्च थ्रू हिज वाइफ जूही बहुत खुश हुआ। आई एम वेरी हैप्पी टू बी अनुप और ऑसवल जिन्होंने किताब लिखी है क्राइम पेट्रोल, और काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरीज है इसमें।
हर एक प्रोड्यूसर यही चाहता है कि अच्छी फिल्म बनाए. डेफिनेटली इनकी स्टोरीज इतने इंटरेस्टिंग हैं तो हम यही चाहेंगे कि इसको शायद फ्यूचर में कुछ डेवलप करें. जॉन, ऐसा होता है कि क्राइम क्राइम बहुत सा होता है, मतलब एनी सिंपल मैसेज दैट वी कैन डू समथिंग यू नो टू बी अन अलर्ट सिटीजन. क्या ऐसा लगता है कि आपको ऐसी कुछ चीज़ें करनी चाहिए, वन ऑफ थिंग्स एज एन अलर्ट सिटीजन जो इट कैन हेल्प इन प्रिवेंटिंग क्राइम? आई थिंक ऑनेस्टली अनूप इज अ बिगर एक्सपर्ट इन टेलिंग यू व्हाट टू डू, बिकॉज जितने सारे शोज इन्होंने किए he knows exactly ke matlab police kya tips milte hain, how do you do surveillance etc, because we honestly we don't understand as much as probably he understands today. You spoke about censorship filmon mein censorship bahut trick hai ji, goes to television and goes to web series and all those things, there is no censorship as you said, like on. नहीं, ये सिर्फ मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है. लेकिन मुझे लगता है कि शायद एक दिन होगा, क्योंकि जिस तरह से हम लोग कंटेंट प्रेजेंट कर रहे हैं, कुड प्रॉब्ली बी अ लिटिल ऑब्जेक्शनेबल टू गवर्नेंस. एब्सोल्युटली आई एग्री विद जॉन. ये जब इन्होंने पहले भी बात कही थी, हिंदी में एक सेइंग है ना कि मैंने उंगली पकड़ा या अपने हाथ पकड़ लिया. सेंसरशिप नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है दैट जस्ट डोंट गो ऑल द वे. सो हमें एक सेल्फ सेंसरशिप की भी जरूरत है, बट जिस तरह से जा रहा है, व्हाट जॉन सर इज, there's already a PIL against that, so I think we should only do some kind of a self censorship. बजट की बात अभी मत करो. About the book. एक अच्छी शुरुआत की है, बहुत अच्छी पहल है अनूप की, और मैं उनको बधाई देना चाहता हूँ इस काम के लिए. और जैसा कि सभी जानते हैं, क्राइम नेवर पेज, शायद इससे कुछ एक इस दिशा में थोड़ी बहुत और पहल हो. जैसा कि सबको मालूम है कि सोसाइटी में सबको काम करने की ज़रूरत है, सिर्फ पुलिस के भरोसे नहीं बैठा जा सकता. हर आदमी को थोड़ी थोड़ी जिम्मेदारी लेनी चाहिए, और इसी तरीके से हम शायद क्राइम को मिटा ना सकें, शायद कम कर सकें. कंग्रेचुलेट करना चाहेंगे अनुज जी को. एक एपिक शो है क्राइम पेट्रोल, जो कई सालों से इंडियन टेलीविजन पर है, वन ऑफ द लैंडमार्क शोज़ हैं. और क्राइम पेट्रोल का नाम जब किसी को बोला जाता है तो शक्ल अनुज जी की सामने आ जाती है, तो वो एसोसिएशन है शो का अनुज जी के फेस के साथ. और इतने ज़्यादा एंटरप्राइजिंग है ये तो हम पहले से ही जानते थे. अब राइटिंग में भी आ गए एज एन एक्टर राइटर, बहुत सारे फेसेस हैं अनूप जी को. तो वी कंग्रेचुलेट अनूप जी ऑन हिज अचीवमेंट. और लाइक यू सेड, लोगों को क्राइम से एब्सटेन करना चाहिए, क्राइम नेवर पेस, क्राइम से दूर रहे, और क्राइम होते हुए देखें तो उसके बारे में जो रिस्पॉन्सिबल पीपल हैं उनको अवगत कराएँ. थैंक यू. नहीं इस हाँ मतलब वहाँ पे आपको एक रेगुलर इंस्टीट्यूशन नहीं है, मगर नॉर्मली क्या होता है यहाँ पे आप काम पे लग जाओ वैसे ही सीख जाते हैं. नहीं है है हाँ ऐसे सिचुएशन ऐसे हैं. नहीं है वहाँ पे भी है. हाँ यही बता रहा हूँ, बहुत ज़्यादा महंगे हैं इसलिए लोग नौकरी पे लग जाते हैं, प्रोडक्शन पे वहीं पे काम सीख जाते हैं, करते करते सीख जाते हैं. और ये क्राइम पेट्रोल सब लोग पढ़ें, अनूप जी को शुभकामनाएं. थैंक यू. मेरे लिए ये बहुत ही एक पर्सनल लेवल पर भी कि अनूप ने इस फिल्म में अपने आप को इन्वॉल्व किया, इस किताब में अपने आप को इन्वॉल्व किया और लिखा, ये एक बहुत अच्छा अनुभव है, एक बहुत अच्छी शुरुआत है कि लोग जो है कहानियों से किताबों से मुतासिर होकर वो फिल्म या शोज़ टीवी शोज़ बनाते हैं. ये पहली बार एक ऐसा प्रयास है, एक ऐसी कोशिश है जिसमें एक शो से मुतासिर होकर कहानी लिखी जा रही है, और नेचुरली इसका जो इम्पैक्ट होगा पढ़ने वाले पर वो इसके जो है
सोशल कंटेंट पे होगा कि कहना क्या चाहता है, देखने के बाद में उसको पढ़ना जो है वो ज़्यादा उसको उसके उसके इम्पैक्ट को मजबूत करेगा। जी आपको बुक्स पढ़ना कितना पसंद है? मुझे देखिए, मैं मेरा काम ऐसा रहा है कि मुझे पढ़ने का शौक़ जो है मुझे प्रोफेशन के तरीके से लेना पड़ा। पढ़ता था, कोशिश करता था कि उस पढ़ाई को मैं अपने काम में लेके आऊँ। एंड सर, इसी के साथ में सर मेरा सवाल है कि इंडिया में एक्टिंग सिखाने के लिए बहुत सारे स्कूल हैं सर, आपको नहीं लगता इस तरीके से प्रोडक्शन सिखाने के लिए भी स्कूल्स खुलना चाहिए? बहुत ज़्यादा स्कूल हर तरह से खुल रहे हैं, प्रोडक्शन के लिए भी हैं, डायरेक्शन के लिए भी हैं, स्क्रीन प्ले के लिए भी। आज तो इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा जो है उसको जो है इक्विप्ड हो चुकी है, बहुत ट्रेनिंग्स हैं देश में भी हैं विदेश में भी हैं। डेफिनेटली सर, जैसे आपने बहुत सारे स्कूल खोल रहे हैं, लेकिन सर जो स्कूल्स खुल रहे हैं या खुले हैं वो इतने अफोर्डेबल नहीं है जो मतलब छोटे लोगों के लिए, आपको नहीं लगता कि इस तरह के लोगों के लिए? हाँ, ये आपका सवाल सही है कि जो लोग इस प्रोफेशन में इंटरेस्टेड हैं उनको जो है बहुत ज़्यादा पैसे की मार जो है उन पर नहीं लगनी चाहिए। और इसमें कुछ जो है गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन भी इसको मदद करनी चाहिए, और ऐसा हुआ भी है पहले। फिल्म इंस्टीट्यूट पूना है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ड्रामा है, ये उसकी मिसाल रही है। और भी इस तरह के इंस्टीट्यूशन खुलने चाहिए। चेन्नई में है टेक्नीशियंस को लेकर बहुत इंस्टीट्यूशन है। बॉलीवुड के जाने माने एक्टर प्रोड्यूसर की बात करें राजू नारायण, उनके ऊपर काफ़ी एलिगेशन लगा है सेक्सुअल असॉल्ट के, उस पर आप क्या कहना चाहेंगे? काफ़ी महिलाओं ने ऊपर आरोप लगाए सेक्सुअल असॉल्ट। मैं इतना जानता हूँ कि राजू बेहतरीन डायरेक्टर हैं, मैंने उनकी फिल्में देखी हैं, मैं उनकी पर्सनल लाइफ के बारे में कोई कमेंट नहीं कर सकता। लेकिन कहीं ना कहीं सर एक फोटो, सर लास्ट सर एक फोटो।